जय श्री राम साथियों, कैसे हो। परमात्मा श्री राम की कृपा से आप सब लोग स्वस्थ होंगे, प्रसन्न होंगे और आनंदित होंगे। आइए पवन शास्त्री के साथ स्वस्थ रहने के बुजुर्गों के नुस्खे पुनः जानने का प्रयत्न करते हैं। आज का विषय रहेगा खांसी, जुखाम और बुखार, ये जो वायरल बुखार, यही आज का विषय है। चंद मिनटों में आप स्वयं स्वस्थ रह सकते हैं और अपने चाहने वालों को भी स्वस्थ रख सकते हैं। कहते हैं ना, गांव में एक कहावत है कि लड़ाई की जड़ हंसी और रोगों की जड़ खांसी। इसलिए खांसी को हल्के में कभी नहीं लेना चाहिए। क्या करना चाहिए खांसी के लिए, हम आपको दोहे के रूप में बताने का प्रयत्न करते हैं। कहते हैं काली मिर्च महीन पिसावे, काली मिर्च महीन पिसावे, आक पुष्प और शहद मिलावे। थोड़ा सा मतलब 1 ग्राम आक पुष्प, मतलब ज़्यादा ज़्यादा 2 आक, जिसे कहीं कहीं मदार बोलते हैं, कहीं अकौआ बोलते हैं। इसके 2 पुष्प और शहद। क्या क्या हो गया? काली मिर्च महीन पिसावे, आक पुष्प और शहद मिलावे, और भोजन से पहले जो खावे, सूखी खांसी तुरंत मिटावे। सूखी खांसी तुरंत इससे मिट जाती है। ये अनुभूत प्रयोग बुजुर्गों का है। पुराने जमाने में इसका लोग बहुत बढ़िया प्रयोग किया करते थे। दूसरा बताते हैं, एक रत्ती वंशलोचन, एक रत्ती वंशलोचन, सुबह ले पिसवाई और शुद्ध शहद के संग चाटिए, खांसी दे मिटाए। समझ लो, खांसी मिट गई। क्या? वंशलोचन। कहाँ मिलेगा? पंसारी की दुकान पर वंशलोचन ले आए और उसको पीस ले, और शुद्ध शहद के साथ खाना खाने के बाद इसको ले सकते हैं। जान लो, खांसी गई। आपको इससे बढ़िया कोई दूसरा उपाय नहीं मिलेगा। और आपको बता दें, सिर दर्द हो और सर्दी हो, जुखाम बह रही हो, पीपल के 4 कोमल पत्तों का रस चूसिए। रस चूसते चूसते दर्द और सर्दी जुखाम मिट जाए। बस आपको पीपल के कोमल कोमल जो नए पत्ते निकलते हो, पीपल तो हर जगह होता है, हर कोई जानता है। सर्दी हो जाए, सर दर्द हो रहा हो, जुखाम हो गया हो, खांसी हो गया हो, 2-4 पत्तों को आप लीजिए पीपल के, और उनको चबिला चबिला करके आप खाइए और लार को लीजिए, और देखेंगे चबाते चबाते जुखाम, खांसी, सर्दी गायब। और इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। आप करके देख सकते हैं। करेंगे तो बहुत ही आपको लाभ होगा। और एक खांसी का आपको नुस्खा बताते हैं। पीपल के सूखे पत्तों को कूटकर कपड़ छन कर ले, तथा 1 बड़े चम्मच शुद्ध मधु के साथ आप अगर खाते हैं, तब भी आपकी खांसी में आराम होता है। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और घंटी पर अंगुली दबाना बिल्कुल न भूलें, ताकि हम जब भी नया वीडियो बनाएं तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप स्वस्थ रहें और अपने चाहने वालों को भी स्वस्थ रखें। यही परमात्मा श्री राम जी से प्रार्थना है। नासई रोग मिटई सब पीरा, जो सुमिरै हनुमत बलबीरा। राम कृपा नासई सब रोगा, जो यही भांति बनय संजोगा। भक्तों, जय श्री राम साथियों।